अपनी टीम को इंट्रोड्यूस कराना चाहता हूँ, दिस वंडरफुल टीम। हाँ जी, किसी को कोई प्रॉब्लम है? कैन आई एड्रेस द प्रॉब्लम? सब ठीक है? पीछे अभी भी कुछ आवाजें आ रही हैं, थोड़ी सी अगर खामोश रहें तो हम आपसे बात कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच। सो द टीम एज यू कैन सी इज हियर, बट इन द प्लेस द मेन टीम बिहाइंड अक्सर टू इज ऑफ कोर्स, आई लाइक टू इंट्रोड्यूस द टीम ऑफ फोर पीपल हु आर वेरी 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 रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस। और वो जिन्होंने इस फिल्म को बनाई है, जो हर डायरेक्टर की जरूरत है, हर एक्टर की जरूरत है, मैं प्रोड्यूसर्स की बात कर रहा हूं। हमारे जो प्रोड्यूसर्स हैं, नरेंद्र बजाज, श्याम बजाज जी, चिराग बजाज एंड वरुण बजाज, दिस टीम ऑफ फोर जिन्होंने पहले अक्सर को बनाया था, पहले भी बनाया था, और अब उस ब्रांड को आगे ले जा रहे हैं। And we have Aksar 2 today in front of us with a brand new looking team of actors and technicians. I don't see most of my crew over here. My cameraman is not here, Manish Bhatt. My co-editor is here, Jitinder. I don't see the others over here. But I'd like to introduce this wonderful team over here, starting with a person who's जिनके काम पर हर फिल्म का फाउंडेशन होता है, द राइटर संजीव पुरी। संजीव प्लीज वेव आउट टू एवरीवन। संजीव ने मेरी पहली फिल्म लिखी थी दिल विल प्यार व्यार, और अब तक मेरे साथ हैं। ही हैज रिटन अक्सर 2, सो थैंक यू वेरी मच संजीव फॉर स्टैंडिंग बाय मी। देन वी हैव द मैन हु इज गोइंग टू रिक्रिएट द मोस्ट इंपॉर्टेंट यूएसपी ऑफ द फिल्म। अक्सर जिसके लिए, जो साउंड ट्रैक के लिए इतना पॉपुलर हुआ था, वी नाउ हैव अनदर किंग ऑफ मेलोडी एंड अ किंग ऑफ म्यूजिक। वी हैव द मैन हिमसेल्फ मिथुन। मिथुन, थैंक यू सो मच फॉर एग्रीइंग टू डू द म्यूजिक फॉर दिस फिल्म, बिकॉज 10 साल बाद द एंटायर म्यूजिक सीन हैज चेंज्ड। म्यूजिक का जो, जिस तरीके से लोग पसंद करते हैं, वो सब चेंज हुआ है। You have given us the music of today, so thank you so much for working so hard on this film. Before I come to the wonderful cast, I'd like to thank a lot of people who have come here. Thank you for being with us. And now, of course, let me introduce. I'm very jealous of this man. You know why? Because when people normally ask me, if you are not an actor or a director, what would you become? I always wanted to be a cricketer. You know, I love that line, hitting the ball out of the park. You know, that is a metaphor for life. And we all hope to hit the ball out of the park, whether it is in the writing or the music or the performance. So, we are fortunate to have Srishant making his debut in the Hindi film industry with Aksar 2. And I promise you, this man is going to be a surprise on screen. You wait and watch. We have another debut-making actor here, Mr. Mohit Madani. When I met him, I did not know what to cast him and where to cast him. But finally, the man worked so hard on his looks and his being that he is playing one of the most pivotal, important parts in the film. This man should be on Mount Everest and not sitting here in the view. He is the greatest sports adventurer I've ever met. Have you scaled Mount Everest too? No, sir. It's on the plan. No. Looking for sponsors. Yeah. So, that's the kind of heights this man can reach. An adventurer, an absolute trooper, Abhinav Shukla. He plays Ricky. Ricky in the film, Ricky, if you remember, was the main character in which Imran played in the first Aksar. Of course, it has nothing to do with the first Aksar. And then we have a man whom I now have a lot of respect as an actor. Of course, we all loved him as an actor. But this man is a revelation. I promise you,
this man is going to go very, very far after this film. Gautam Rode. मॉरिशस में हमें शूटिंग करने का मौका ही नहीं मिला क्योंकि ये सरस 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 के पीछे लोग थे. ये सरस आई न्यू इन गुजराती वाज एकदम सरस थे बट आई इट वाज लेटर टर्नड आउट दैट सरस्वती चंद्र का सरस है एंड दिस मैन इज आई डोंट नो द मैड फैन फॉलोइंग ही हैज अ लॉट ऑफ हीरोइंस आर गोइंग टू बी जेलस. एंड फाइनली लेट मी कम टू द पर्सन हु वी ऑल आर गोइंग टू डिस्कवर एज अ पावर हाउस परफॉर्मर. We're going to have a bright new acting star. We all know that she is stunning in her looks, but she's going to stun you with her performance in this film. Ladies and gentlemen, please put your hands together for Zareen Khan. None of them are clapping, Desharam. No, they're busy shooting on their iPhone, so that's also allowed. So, thank you very much for being part of this film. This film wouldn't have happened without all these people whom I had mentioned. I still don't know whether my other crew members are here. Mr. Rajan Bahadur, the co-producer here on this film, thank you very much for being with us. And have I forgotten anyone else? Sajid Bhai, thank you for coming. Where are you? Yeah. Thank you so much for coming. Yes, you. Couldn't see me. There were a lot of people trying to even cover you. You know, sometimes so even, I get covered. There is a total eclipse of the sun also. Fantastic. Here you are. Okay, so ladies and gentlemen, that's it. This is the cast and crew in front of you, and I throw this house open to any questions and anything that you'd like to discuss with this wonderful team. Thank you. Nothing. Why has it taken such a long time for us to come up with the sequel? I think this is a question which the producers can answer. Where are the producers hiding? they're leaving. Mr. Narendra Bajaj, he's the man who is responsible for putting this idea in my head that we need to make Aksar. Sir, Narendra was very busy. Please come. Sit down. I think the director was visible from this. Yeah, and always he always blames the director, yes. Yeah. That was the answer. Okay, let's go. No questions? So you not answered why it was a good day. He said because the director was too busy working on other projects. You know, so I take the blame for it. I accept this. Thank you. Ranjit, do you think this is a sort of casting coup that you were able to make Srishant be a part of the film? I think we're all lucky to have Srishant because we were just, where's Sonu? Sonu, his manager, was sitting with me and he said Srishant is in town. And I played a game, I said, because I'm a big fan of Srishant and I just wanted to meet him, you know. And when Srishant came over to meet me, I said, let me be a little more selfish and a little more greedy and ask him. He's saying sab jhoot hai because he couldn't understand a word of the Malayalam that we spoke to each other and we signed the deal. So they're all jealous that we've got Srishant on board. And yes, I would say it's a casting coup. In fact, I would say this entire team is a casting coup because each one of them was very difficult to cast because all these characters needed to be of the highest caliber of performers. And I think I'm very, very lucky to have actually finally ended up with this cast. Yes, and the icing on the cake is definitely Srishant. Yeah. This one has the most important question. This is a Malayalam movie, you don't know. This is a Malayalam film. Very good evening, one and all. Thank you. Obviously, Siddhivinayak Production, Anand Mahadevan sir asking me, and it was a great honor for me, and working with all these good actors, being a fan of Zareen, Rodi, and everybody. So, I took it as an opportunity to learn, and I did a South movie also. So,
thanks to the production that I got an opportunity. And yes, in future, yes, if I keep getting good work, I will do it. And luckily, my cricket is back. So one good thing is 6th October is the release, and 6th October is my first class game after. Yeah. गौतम हाँ जी 8 साल बाद फुल कर रहे हैं आप करीब जी 8 साल बाद हाँ 2009 में हाँ जी अज्ञात की थी मैंने हाँ जी जब टीवी पे तो बड़े धार्मिक किरदार किए जी इसमें क्या धार्मिक नहीं लगा आपको ये बताइए मैंने ऐसा क्या कर दिया जो आपको धार्मिक नहीं लगा बड़ा सात्विक हाँ जी हाँ जी यही फिल्म क्यों का चुनाव किया क्योंकि एक तो स्क्रिप्ट बहुत अच्छी थी जब अनंत सर का फ़ोन आया था तो मैं शूट ही कर रहा था सूर्यपुत्र कर्म का जो लास्ट शो किया था मैंने जब आया नरेंद्र जी से मिला अनंत जी से मिला तो जब उन्होंने सुनाई मतलब स्क्रिप्ट सुनाई मतलब स्टोरी सुनाई बताई कैरेक्टर के बारे में बताया तो बहुत अच्छा लगा और ये कुछ चीज़ थी जो मैंने पहले प्ले नहीं की जैसे टेलीविज़न में भी थोड़े अलग किरदार जितने डिफरेंट प्ले कर सकता हूँ उतने करता हूँ तो यहाँ पर भी कुछ ऐसा था जो मैंने पहले प्ले नहीं किया था स्क्रीन पर तो इसलिए दैट्स द रीज़न Happy with like coming back with this film? Yeah, definitely very happy here. Yeah. Is there any words from you? Like, words. You want me to say my kind of words or your kind of words? As you. अच्छा इनको आपने इतना अच्छा क्वेश्चन पूछा मुझे नहीं पूछोगे कुछ क्या हो गया मैं बस ये कहना चाहूँगी that I'm very happy to be a part of this film. इस फिल्म में यू नो हमारी स्टोरी जो है अक्सर फर्स्ट वाली जो अक्सर थी उसकी स्टोरी भी बहुत इंट्रीगिंग थी ये वाली फिल्म की भी स्टोरी बहुत इंट्रीगिंग है आपने पता नहीं किस तरीके से लगा ये धार्मिक फिल्म तो ऑफकोर्स नहीं है जो आपने इनको बोला कि यू नो आप धार्मिक कर रहे थे और अभी आप पता नहीं क्या कर रहे हो तो धार्मिक तो नहीं है बट पता नहीं क्या कर रहे हो वैसा भी तो कुछ नहीं लगा क्योंकि जो दिख रहा है वो हम सब अपने घर में तो करते ही हैं ऐसे नहीं कि हम ये सब जानते नहीं हैं इतनी बड़ी पॉपुलेशन हमारी ऐसी तो नहीं हुई है फूल टकरा के तो आई थिंक यू नो इट्स आई एम वेरी हैप्पी दैट यू नो आई वाज चोजन टू डू दिस फिल्म एंड आगे आगे देखें अभी और क्या क्या होता है इन सब कुछ पूछना जी अभी आपने तो सिर्फ प्रोमो देखा है पिक्चर तो आपने पूरी देखी नहीं जो आपने ये डिसाइड कर लिया कि सिर्फ हॉट और स्टीमी हमारी है चीज़ें यहाँ पे और आई डोंट नो कि ये मेरे हॉट और स्टीमी करने पे इतनी क्यों दिक्कत है क्योंकि आजकल तो सारे ही कर रहे हैं तो क्या मैं नहीं अच्छी लगती करते हुए आपको अच्छा तो ये अच्छा रोल नहीं है आपने ये डिसाइड कर लिया ये अच्छा नहीं है फिल्म तो देखिए पहले आपको कैसे पता कि ये पूरे फिल्म में हम सिर्फ यही कर रहे हैं ये नहीं कर रहे हैं और हॉट और स्टीमी अगर चलो मैं पिक्चर में नहीं करूं लेकिन अगर मैं कोई इवेंट में कुछ ऐसे कपड़े पहन लूं तो आप लोग उसको भी तो हॉट और स्टीमी बना के यूट्यूब पे फैला देते हैं तो मैं करूं तो क्या करूं एज फॉर अच्छे रोल बाय द वे एज फॉर अच्छे रोल मेरी आगे एक पिक्चर आ रही है 1921 जो एक हॉरर फिल्म है जो एक बहुत ही ब्यूटीफुल सोलफुल लव स्टोरी है तो आपकी ये कंप्लेन वहाँ पे सॉल्व हो जाएगी उसमें मैंने बहुत अच्छा रोल किया है बिफोर वी गो अहेड आई वुड लाइक टू वेलकम मिस्टर कुमार तौरानी कुमार तौरानी साहब इज गोइंग टू मेक अ मेजर कमबैक फॉर टिप्स विद द म्यूजिक ऑफ अक्सर Thank you so much for coming, sir. And thank you so much for being part of our film. Can we have a chair for... Yes, sir. Hello. I think Kumar ji ka hamare saath rehna is a big boost to our confidence because it also values the film and puts it on a pedestal that otherwise we cannot get it on. So thank you, Kumar ji, for being with us. Thank you so much. Hello, Mithun ji. This film is a suspense film. जिस तरह आपने trailer देखा. जी. This film is a suspense film. जिस तरह trailer देखा. जी. What is the score for Mithun? I think सबसे पहले तो suspense is one part जितना हम लोग आप trailer में देख रहे हैं. मुझे जब अनंत जी ने नरेशन दिया था तो बहुत सारे अलग एस्पेक्ट्स है बहुत सारे
काफ़ी स्कोप है म्यूजिक के लिए. एंड सेकेंडली अक्सर इज अ वेरी वेरी पावरफुल और बहुत कामयाब तरीके से एस्टैब्लिश हुआ म्यूजिक ब्रांड है. अक्सर ओरिजिनल का म्यूजिक मैं खुद उसका बहुत बड़ा फैन हूँ. वी कैन नॉट फॉरगेट द सॉन्ग्स एंड वेरी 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 गुड वर्क डन बाई एडमिनिस्ट्रेशन. तो वो मुझे बहुत एक्साइट करता है. मुझे वैसे भी सीक्वल्स करने में आई फील वेरी गुड. मैंने आशिकी का सीक्वल किया, मर्डर का सीक्वल किया, जिस्म का भी सीक्वल किया, तो आई फील वेरी पॉजिटिव अबाउट इट. पर हमने ओरिजिनल म्यूजिक क्रिएट किया है विद श्याम बजाज, नरेंद्र बजाज, चिराग वरुण. मैंने इनके साथ जितना भी काम किया है, द ट्रेन का म्यूजिक किया, बहुत कामयाब रहा, बहुत पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ किया है. तो थोड़ा सा आपने सुना भी होगा ट्रेलर में. सो होप यू गाइस लाइक इट. Four original songs and no recreations. Have you sung them? New singers? All new singers? Not all new singers. Yeah. Mix and match. Thank you. I haven't sung myself. Hello. Yeah. To whomsoever it concerns, you know, when a film gets an A certificate, to somewhere it gets comparatively less screens than UA certified films. So do you think so in that process the business gets affected? No, I think these kind of movies are then jo A certificate aa jata hai, then as it's not that people won't watch it. In fact, people get all the more intrigued ki A mila hai to kya hai, and then they watch it all the more, I feel. And then some in our country there is some or the other way to watch a movie. So hi Gautam. Haan ji, aapne waise to bahut sari filmon mein roles kiye hain. Main janna chahunga ki chote parde mein kaam karne aur bade parde mein kaam karne mein kya fark aap paate hain? जैसे टेलीविज़न का एकदम ही अलग मीडियम होता है. मतलब वहाँ पे जैसे हमें 15 से 22 मिनट निकालने पड़ते हैं दिन के, पूरा एपिसोड प्रैक्टिकली. तो स्क्रिप्ट्स भी आपको सेट पे ही मिलती है, कुछ मतलब प्रिपेयर करने का टाइम नहीं होता. आप जस्ट पहुँचते हैं सेट पे, आपके सामने स्क्रिप्ट आती है, कहते हैं चलिए शॉट रेडी है, जल्दी जल्दी जो भी मेकअप होता है सब होता है, शॉट से पहले ही हो रहा होता है. यहाँ पर फिल्म का एक सीखने को बहुत मिलता है एज एन एक्टर, बिकॉज आपको एक स्क्रिप्ट दी जाती है कम से कम 1 से 1.5 महीने पहले. आप उसको प्रिपेयर करते हैं अच्छी तरह, उस पर बैठते हैं, उस पर काम करते हैं, वर्कशॉप्स होती हैं, और डेफिनेटली एक छोटे पीरियड में चीज़ ख़त्म हो जाती है, आप दूसरे प्रोजेक्ट की तरफ मूव ऑन कर सकते हैं. यहाँ पे आप टेलीविज़न में यही हो जाता है कि आप एक किरदार के साथ कम से कम 10 महीने या 1.5 साल या 2 साल डिपेंडिंग कितना चल सकता है शो, उस पर चलते हैं. सो दैट्स द डिफरेंस एंड बोथ मीडियम्स आर गुड. दोनों अच्छे हैं. नहीं देखे होंगे इनकी शक्ल से. मैंने इनके सीरियल्स देखे जाते थे, सरस्वती चंद्रा एंड अ लॉट ऑफ अदर सीरियल्स दैट इज डन. माय मॉम शी इज एन एविड फॉलोअर ऑफ टीवी सीरियल्स, तो वो देखती थी. मैंने अनफॉर्चुनेटली नहीं देखे, बट आई वुड वांट टू से दैट ही इज़ अ ग्रेट एक्टर. इनके साथ काम करके बहुत सारा सीखने के लिए मिला, सो आई एम वेरी हैप्पी दैट आई गॉट दिस अपॉर्चुनिटी टू शेयर स्क्रीन स्पेस विद हिम. No regrets, my brother. It's been a great experience for me. I came to know who is true, who is not true. And the best thing about Indian media, including this question, is that you're asking the wrong question at the wrong time. This answer to release and trailer, and we are having such a great time. And you are reminding of something which has happened when, and of no fault of mine, and it's been proved. So all I can say is please watch the movie, Aksar 2, and I'm really looking forward to see how people is going to see Srishant, the actor on screen, not the cricketer. And hopefully from October 16th, I get to play it. That I will find him to the playing 11. It will be great to play because of the 19 World Cup, which I think I will. So hopefully, movie becomes a super duper hit. I keep getting opportunities, but then again in World Cups. And man, fixing saga, I think you should ask me in a different way only. Then it's been over, so why you want to bring it again? You should ask the BCCI, not me. अच्छा, एक सवाल और कि Bollywood में किसको आप idealize करते हैं, आप किसको देखकर चाहते हैं कि उनकी तरह बने या ऐसा कुछ नहीं है. मैं सबके ऐसा बना चाहता हूँ. They are all brilliant. बॉडी नहीं देखी आपने, क्या बना के आए कमाल की. दिस इज जस्ट क्रिकेट या नथिंग एल्स. झूठा. द ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर्स, नॉट द इंडियन. ओके, सो हाय मोहित. हाय.
do you think this movie can be a turning part of your career? I think my career, definitely yes. And I think it's going to change a lot of things for a lot of actors. Har actor ke liye ek turning point ho sakti hai, honi chahiye. Ki sabne bahut hi acha character nibhaya hai aur bahut acche se kaam kiya hai. To jab aap film dekhenge 6 October ko, to chahenge ki aap log pasand karein aur appreciate karein. मेरा सवाल आपसे है कि लोगों में मैंने देखा कि जो एम्प्लॉयर है एक कंडीशन रखता है कि जॉब चाहे तो सीजन लेना चाहिए. हमने फिल्मों में भी देखा है कि जो विलन्स रहते हैं उनको हर समय प्रोजेक्ट्स में कंडीशन रखा जाता है, आप प्रेग्नेंट नहीं हो सकते, शादी नहीं कर सकते. आप कितना मानते हैं? सी, प्रेग्नेंट का तो नहीं पता, बट पर्सनली इन माई पर्सनल लाइफ आई बिलीव इट्स द बेस्ट टू बी सिंगल, क्योंकि And a relationship, no offense to anybody, but I just feel that it just takes away a lot of your time and energy or focus thoda shift ho jata hai. So I think bas isi wajah se bolti honge ki, you know, single raho ya ye mat karo, because it's only ke every person wants the best for their company or whatever job you are doing for that person. To wo yehi chahte honge ki bas humara focus nahi idhar udhar divert ho jaye, us wajah se I think ye sari conditions rakhi jati hongi. जी, मैंने एक ही सुना था, बीच में एक पेपर में आया था, एक ही बार ही सुना था एक ही प्रेगनेंसी क्लॉज डाला हुआ था. आई डोंट नो अभी कितना सही है कितना गलत है, जिसके साथ होता है वही जानता है. बट इफ़ यू आस्क मी पर्सनली आई डोंट थिंक सो इट शुड बी दैट. इफ़ यू आस्क मी पर्सनली ऐसा नहीं होना चाहिए. एक जैसे हमारे जितने भी कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं टेलीविज़न के भी होते हैं, वो एक महीने का एग्जिट क्लॉज होता है उसमें, प्रोड्यूसर और चैनल की तरफ से भी और हमारी तरफ से भी एज एक्टर्स. सो जब एग्जिट क्लॉज है तो ये क्लॉज की ज़रूरत नहीं है अकॉर्डिंग टू मी. देयर शुड बी एनी क्लॉज, यू नो, बट ऐसे भी नहीं होना चाहिए कि हम जाके सामने वाले को सरप्राइज दे दें, वन फाइन डे आके कुछ देखे. आई थिंक इट शुड जस्ट बी, देयर शुड बी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग एंड क्लैरिटी बिटवीन पीपल. हाँ जी, नहीं अभी तक नहीं जी, अभी तो अक्सर टू को ही प्रमोट करेंगे, अच्छी तरह प्रमोट करेंगे, बाकी इस फिल्म के बाद देखते हैं किस्मत कहाँ लेके जाती. गौतम, अभी आप दोनों से सवाल है जी. एक ज़माना था जब फिल्मों और टीवी, ये जो मीडियम है, काफ़ी अंतर था दोनों के बीच में, काफ़ी दायरा था. अब शायद ऐसा नहीं है. आप लोगों से जानना चाहूँगा कितना दायरा कम हो चुका है दोनों मीडियम में, और एंड व्हाट यू गाइस आर एक्सपेक्टिंग फ्रॉम सिनेमा. दायरा के तो ऐसा है जी, आप ये सवाल अभी इस कॉन्फ्रेंस में पूछ रहे हैं तो अपने आप उसका आंसर मिल जाता है कि कम हो गया है काफ़ी. हम टीवी से आए हैं और टीवी करते आए थे काफ़ी साल तक, जैसे मैं अपनी बात कर रहा हूँ, अभिनव ने भी काफ़ी किया, तो हम लोगों ने किया है टेलीविज़न काफ़ी, और उसके बाद जब अप्रोच किया गया तो फिल्म के लिए अप्रोच किया गया. सो दायरा डेफिनेटली कम होते जा रहा है और अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ती जा रही हैं. सो वी आर हैप्पी टू बी अ पार्ट ऑफ इट. एंड यू वांट टू से समथिंग? या आई मीन द गैप जो है वो ब्रिज हो चुका है, बिकॉज इन टर्म्स ऑफ एक्टर्स देख लीजिए, लॉट ऑफ एक्टर्स आर वर्किंग इन फिल्म्स एंड टेलीविजन इंक्लूडिंग बोथ ऑफ अस. फिर बजट्स भी वैसे बन गए हैं, बहुत महंगे शोज भी आ रहे हैं विच आर कंपेरेबल टू फिल्म्स, एंड इक्विपमेंट सेम यूज हो रही है शूट के लिए, एंड विद द डिजिटल थिंग ग्रोइंग अप वो गैप और कम हो जाएगा. सो आई थिंक इन अदर 10 ईयर्स इट्स ऑलमोस्ट द सेम थिंग. जरीन, आपने कैरियर की शुरुआत बड़े बजट की फिल्म के साथ की और बड़े स्टार्स के साथ की, तो जब आपको कोई एवरेज फिल्म या कोई नए स्टार के साथ अप्रोच किया जाता है तो डू इट थिंक दैट आपको सोचना पड़ता है उस चीज के लिए या ये बात है सोचने के लिए? वेल, आई एम एन एक्टर, सो एट द एंड ऑफ द डे माय जॉब इज टू एक्ट. अगर वो फिल्म की जो स्टोरी है वो कोई भी बड़े बजट फिल्म की स्टोरी से ज़्यादा बेटर है, सो व्हाई नॉट. आई थिंक इट्स द स्टोरी दैट मैटर्स टू मी एंड यू नो द स्क्रिप्ट दैट मैटर्स टू मी, रादर देन कि कौन कितना. आई एम वेरी थैंकफुल दैट आई मेड माई डेब्यू. आई मीन ये बहुत सारे लोगों का ड्रीम डेब्यू होता है, जो डेब्यू मुझे मिला था, एंड आई एम वेरी थैंकफुल फॉर दैट. बट इसका मतलब ये नहीं कि यू नो अगर सलमान इज़ अ वेरी बिग स्टार तो ज़रूरी नहीं है कि मेरी हर फिल्म उनके साथ होगी. ऑफ कोर्स आई नो दैट यू नो ही इज़ राइट देयर, एंड इफ आई एम डूइंग अदर फिल्म्स आई विल बी हैविंग टू डू इट विद पीपल हु आर नॉट राइट अप देयर, समबडी पीपल अ लिटिल लोअर देन हिम, बट दैट डजंट मेक द फिल्म एनी स्मॉलर, दैट डजंट मेक माई वर्क एनी बैक यू नो एनी लेस. तो आई थिंक आई एम जस्ट वेरी थैंकफुल टू बी अ पार्ट ऑफ दिस इंडस्ट्री, टू बी हियर टुडे,
बिकॉज मैं एक नॉन फिल्मी बैकग्राउंड से आती हूँ. मेरा कभी कोई सपना नहीं था, ड्रीम नहीं था एक्ट्रेस बनने का. मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है जो अपनी अपना शहर अपना सब कुछ छोड़ के बॉम्बे आते हैं जस्ट टू बिकम एन एक्टर और एन एक्ट्रेस, और वो लोग नहीं बन पाते. सो आई थिंक आई एम वेरी लकी टू स्टिल बी सिटिंग हियर एंड डूइंग दिस रादर देन सेइंग व्हाट इज बिग एंड व्हाट इज स्मॉल. सो आई एम जस्ट वेरी थैंकफुल फॉर एवरीथिंग इन माय लाइफ. अनुजी सामने आप सामने में आओ. Do you think with the shifting of the CBFC chairperson, do you think the things will improve, and do you foresee more flexibility? You see, if you see it on a bigger picture, whoever becomes the Prime Minister of India will still be the Prime Minister of India, because India is what it is. So whoever becomes the chief of the CBFC will still have to work for the CBFC according to those guidelines. If you don't change our approach towards everything in life, India will never change. If you don't change the approach towards certifying films and just rating them rather than censoring them, no CBFC chief can actually bring in see change in it. So what we need to do is change the entire system first before you decide whether the person is right or wrong. Will I keep screening for Indian cricket team? They are busy playing in Sri Lanka, and I think after this they are going to be very busy. So, and I am going to be very busy. Man, I train now like 14 hours a day. So, hopefully. I tried to build my body so that I thought सारे actors वाले तब तक बड़े तो अगले movie करने तो तगड़ा होना पड़ेगा. But then now to get back to the cricket field, yes, I have to. I'm trimming it down and staying fit. So क्या फायदा है 14 में चलने का? I can probably say with all the cameras, I've got the fastest ball frame there, so I just want to keep doing it. Thank you very much. No, but don't let go of this body. 14 hours you spent, you said na right now, training. अच्छा वीक, थैंक गॉड. आई जस्ट हर्ड 14 अदर डे. आई वाज वंडरिंग 14 अदर डे इज ट्रेनिंग. हां श्रीशान, आपको इस फिल्म में लेने का एक ही मतलब था कि 2019 वर्ल्ड कप के फाइनल्स का भी फ्री टिकट आप मुझे देंगे. आपको देंगे हम सबको. थैंक यू. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू. थैंक यू. The actors are here for photo ops and one-on-ones, so they'll be there for you, so don't worry.